ओमती पुलिस स्टेशन क्षेत्र के समदड़िया मॉल स्थित रिलायंस ट्रेंड स्टोर में मंगलवार दोपहर 2 बजे एक महिला से बदसलूकी का मामला सामने आया। पीड़िता नीतू शर्मा अग्रवाल के अनुसार स्टोर से बाहर निकलते समय सुरक्षा अलार्म बजा और मैनेजर व स्टाफ ने उन पर चोरी का आरोप लगा दिया। उन्होंने सहयोग करते हुए बैग की जांच कराई, लेकिन स्टाफ उन्हें चेंजिंग रूम में ले जाकर जबरन तलाशी लेने लगा। जांच में कोई सामान बरामद नहीं हुआ और अलार्म तकनीकी खराबी से बच ना पाया गया। महिला का आरोप है कि किसी ने माफी नहीं मांगी, जिससे उन्हें मानसिक आघात पहुंचा। उन्होंने सम्मान के मुद्दे पर पुलिस में शिकायत दर्ज कराई। पुलिस ने जांच शुरू कर दी है।